खबर अब रायपुर से, जहां तेज बारिश का दौर शुरू हो गया। जगह जगह पानी भरने लगा है और यातायात तक प्रभावित हो गया है। हालांकि मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी कर दिया है और अगले 24 घंटे में भारी बारिश की चेतावनी भी दी है। तो भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। हालांकि बारिश होने की वजह से लोगों को गंतव्य की तरफ जाने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लोग इस इंतजार में हैं, जो 2 पहिया वाहनों पर लोग चल रहे हैं वो इस इंतजार में हैं कि बारिश थोड़ी कम हो जाए और उसके बाद वो आगे बढ़ें। ये तस्वीरें देखिए किस तरीके से वो फिलहाल बारिश से बचते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि सड़कों पर पानी ही पानी दिखाई दे रहा है, भारी बारिश हो रही है और हालांकि ये भी कहा गया है कि अगले 24 घंटे में तेज बारिश हो सकती है। लोगों के लिए थोड़ी सी मुसीबत यहां पर खड़ी हो सकती है कि लोगों के लिए यातायात प्रभावित हो सकता है और एक जगह से दूसरी जगह अगर वो जा रहे हैं तो उसमें थोड़ी सी परेशानी इस बात की भी हो सकती है कि वो थोड़ा लेट पहुंचे। लेट होने की वजह से थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि कई इलाके ऐसे हैं जहां पर जल भराव की स्थिति भी देखने को मिल सकती है।